तुम क्या करते हो जब तुम्हारे भाई को छींक आती है? अक्सर हम सिर्फ ब्लेस यू बोल देते हैं या चुप हो जाते हैं। इस बारे में हदीस है, सही बुखारी हदीस नंबर 6224। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स को छींक आए तो वो कहे अल्हम्दुलिल्लाह। तर्जुमा, सारी तारीफ अल्लाह के लिए है। और छींक को सुनने वाला जवाब ये कहे दे, यारहमुकल्लाह। तर्जुमा, अल्लाह तुम पर रहम करे। फिर छींकने वाला दुआ दे, यहदिकुमुल्लाह व युस्लिहु बलाकुम। तर्जुमा, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारे हाल की इस्लाह करे। सिर्फ एक छोटी सी छींक और 3 लफ्जों का सिलसिला, लेकिन इसका इनाम सुन्नत का अमल, अल्लाह की रहमत और जन्नत का रास्ता है। तो आज से इस दुआओं को भूल मत जाना। छींक आने पर इस चीज को अपने पास ही मत रखो, दूसरों को भी शेयर करो ताकि तुम्हें भी उसके अमल करने पर सवाब मिले। जज़ाकल्लाह खैर। इस तरह की और वीडियो के लिए करें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।